Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar Tu hi meri Maula tu hi meri Maula Allah Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. ये हमारी फिदा हैदरी सीरीज़ सीज़न 2021 की 11th वीडियो है और माशाल्लाह से जो आप नगीना स्क्रीन पे देख रहे हैं इसका नाम टाइटैनिक है। नो डाउट परवरदिगार की शान है और उसके हबीब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है जो इस कदर खूबसूरती अता करता है। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं बच्चे का कलर कॉम्बिनेशन, बॉडी लेंथ, पीछे की झालर, सिक्के का कलर कॉम्बिनेशन, चेहरे के ऊपर रुबाब, 100% गुलाबी, बेहतरीन लटकन, कंप्लीट पैकेज है माशाल्लाह से। इस कदर खूबसूरती अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ़ और सिर्फ परवरदिगार की तारीफ़ करती है। अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चा 8 दांत खोला है, इसकी हाइट 39 इंच है, अप्रॉक्सीमेटली 90 kg वेट। इनके ओनर का नाम हिकमत भाई है। तो अगर आपको फॉर सेल कांटेक्ट करना है तो प्लीज़ डायरेक्टली इनके ओनर हिकमत भाई को कॉल करें। और इंशाल्लाह अगर आपको 2022 या 2023 के लिए भी बकरे बुकिंग करना है तो आप डायरेक्टली मुझे कॉल कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।